क्लिनिक में कई बार पेशेंट नेक पेन के साथ में आते हैं और एक टिपिकल स्टेटमेंट देते हैं कि जब भी वो अपनी गर्दन को क्रैक करते हैं तो उनको आराम मिल जाता है। फोर्सफुली क्रैक करना या लंबे समय तक ये क्रैकलिंग प्रॉब्लम रहना ये शो करता है कि आपकी गर्दन में कोई अंडरलाइंग प्रॉब्लम जो कि आपकी गर्दन के जोड़ों से रिलेटेड है वो चल सकती है। सिंपल एक्सरसाइजेज, पोस्चर करेक्शन इस बात को टेक केयर कर सकती है, लेकिन उसके बावजूद अगर ये प्रॉब्लम बनी रहती है तो आपको अपने एक्सपर्ट से मिलना है।